अल्हम्दुलिल्लाह वसलाम इबाद हिलीनफ़ा पिछले वीडियो में हम जशन ईद नबी के बारे में गुफ्तगू कर रहे थे उसी मौजु को दोबारा शुरू करते हैं हम वो मकतब फ़िक्र जो जशन ईद नबी को बदत कहता है उनका कहना यह है कि ये दीन में एक नई चीज़ नई चीज़ है जिसे ये लोग जो है शामिल कर रहे हैं याद रखिए है जैसे हम पहले गुफ्तगु कर रहे थे कि हम जितना इल्म हमारे पास है क़ुरान सुन्नत पर सोच रखने के बाद हम जो बात कर रहे हैं अपने इल्म के मुताबिक कर रहे हैं मैं आपसे भी दरख्वास्त करूँगा कि इसमें कोई भी ऐसी बात जो आपको लगे कि इल्मी तौर पर सही नहीं है आप ज़रूर उसे किसी प्लेटफार्म पर भेज सकते हैं गुफ्तु कर सकते हैं छोटा बड़ा मज़मून मुझे भेज सकते हैं तो इन शुफगु करेंगे मगर बिदत के बारे में उम्मत का एक मुतफ़ का फ़ैसला है कि बिदत कहती हैं दीन में कोई नई चीज़ दाखिल करने को देखिए दीन दीन है इसमें कोई चीज़ भी अगर दाखिल की जाएगी तो नई चीज़ वो बिदत कहलाएगी मगर जैसा सबको मालूम है कि ये दीन तो है नहीं कहीं भी इसके बारे में कोई शख्स नहीं कह सकता कि अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म है और जब आप बात करते हैं इबत दीन में दाखिल करने की तो कोई भी नहीं कहता कि यह चीज़ दीन है जो मनाने वाले हैं उनसे पूछ लीजिए कि क्या कुरान में कोई हुक्म है वो तो बता दें कि में कोई हुक्म नहीं है इसका रसूल सला व् की ज़िंदगी या सहाबा की ज़िंदगी इस पूरे टाइम में जो हमने पिछली वीडियो में जिक्र किया किसी भी लम्हे में वो बताएंगे अगर बता सकते हैं तो वो बता सकते हैं कि दीन कहने के लिए उनके पास क्या दलील है जब अगर दीन कहने की दलील नहीं है ना वो इसे दीन कह रहे हैं और दीन में दाखिल भी नहीं है ये ये इस तरह की बहुत सी बातें हैं जो उम्मत प्यार में मोहब्बत में इख्तियार करती है बिदत जब होगी जब किसी चीज़ को दीन कहा जाए अगर कोई भी मैं चीज़ दाखिल करूँ अगर इस वक्त मैं ये कहूँ कि नमाज मगरिब की भाई ये तो ताक होती हैं इनको चार कर दिया जाए तो बहुत अच्छा रहेगा सुबह की दो होती हैं बाकी भी चार चार हैं इसे चार कर दिया जाए और कोई उसे कबूल कर ले ये बिदत है ये दिन बना दिया मैंने उसे ये दिन नहीं था इसी तरह कोई भी शख्स ये नहीं कह सकता कि ग्यारह रबी अव्वल को जो हम फंक्शन करते हैं या जो भी हमारी एक्टिविटीज़ होती हैं हमारे जलूस हैं जलसे हैं ये ऐन दिन है कोई नहीं कहेगा इतनी ज़रूरत नहीं कर सकता कोई ना कि दीन कहा जाए इसको ये भी अंदाज़ा लगाएं रसूल अल्लाह अलैहि वसल्लम ने शादी फरमाई और शादी के बाद वलीमा जो है वो सुन्नत है यानी वलीमा उस शख़्स की तरफ से जिसने दावत की है जिसने शादी की है वो शादी की खुशी में दावत देता है वो सुन्नत है पूरे सगीर में जिसमें हम और आप भी जब अपनी बहन या बेटी की दावत करते हैं हम सबसे पहले अजीज अकरबा दोस्तों को बुलाकर शादी का खाना बेटी वाले देते हैं देखिए कहीं भी दीन में ये दस्तूर नहीं था दीन में ये था ही नहीं दीन में सुन्नत है आपने शादी की अकीका कीजिए शादी के बहुत से ऐसे रस्म व रिवाज हैं जो हर शादी में किए जाते हैं मगर ना तो रसूल अल्लाह वसल्लम की अपनी शादी में हुए ना सहाबा की शादियों में हुए ना आपकी औलाद की शादियों में वो रस्में हुई ये रस्में हैं जो में जारी हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का फतह किया अल्लाह ने आपको मता मक्का फतह फरमाया फतह होने के बाद आप जल्दी पर्दा फरमा गए इस दुनिया से मगर सहाबा कम कब तक जिंदा रहे कभी भी फतेह का जश्न नहीं मनाया गया उस तारीख को कि यह फतेह मक्का का जश्न है मगर हम जो लोग पाकिस्तान में रहते हैं हम पैदा हुए सारी उम्र चौदह अगस्त को हम अपना यौम आज़ादी मनाते हैं योम आज़ादी अगर हम देखें हम मुसलमान हैं क्या हमारे दिन का हिस्सा है दीन में योम आज़ादी का कोई आ, कोई जिक्र नहीं है कोई उसका आइडिया नहीं है कोई उसकी नुमाइंदगी नहीं है मगर हम पाकिस्तान के मुसलमान बड़े बड़े शिरकत करते हैं किसी ने आज तक नहीं किया कि भाई चूँकि रोज़ अव्वल के जो है सदर अव्वल के जो मुसलमान थे उन्होंने नहीं मनाया तो ये बनाना बिता था ये दिन नहीं है ये एक मुलक का उसमें रहने वाले लोगों का उन्होंने देखा कि हम आज़ाद हुए हैं बहुत बड़ी हमारे लिए एक खुशी का मुकाम है चौदह अगस्त मनाते हैं इसी तरह ये दिन है इस दिन को भी जो लोग मोहब्बत से मना रहे हैं वो उनके दिल की एक ख़ुशी आप उसे एक एक रस्म कह लें आप उनकी खुशी का एक मौका समझ लें आप उनकी अपने दीन से मोहब्बत की एक अलामत समझ लें आप सब कुछ कह सकते हैं मगर जहाँ तक मेरा नुक़ः नज़र है कोई भी शख्स इसको बिदत नहीं कह सकता क्योंकि ये दीन में दाखिल हो ही नहीं रही किसी ने ये दावा किया ही नहीं कि भाई ऐसे दीन मानो आप इसे मोहब्बत से मनाते हैं मोहब्बत ही का जिक्र करते हैं बहुत सारी बातें हैं जिनकी अगर हम तफसील करेंगे तो वो एक गुफ्तु को खामा खा बढ़ाने का मौका होगा ये तो इस बारे में मतलब अफाम और तफीम से और दिल की ठंडक से हमें गौर करना चाहिए ये ऐसी बातें हैं जिसको खामा हर साल होता है मैंने इस साल भी सुना जिस गांव में मैं रहता हूं मुख्तलिफ़ मसाजद में आ, एक ग्रुप जो है वो इसकी मोहब्बत में गुफ्तगु कर रहा है और दूसरा गुफ्तु दूसरा ग्रुप जो है वो बिल्कुल इसको भिद्दत कह रहा है ये दोनों इंतहा हैं हम मुसलमानों को सेब नहीं देता कि इंतहा की तरफ जाए ना हमारे दीन ने हर मामले में हमें बैलेंस रखने की बात की है ना जो लोग इस मोहब्बत में मना रहे हैं उनको मनाने दीजिए आप अगर पसंद नहीं करते हैं यस हम अगर पसंद नहीं करते हैं दलील के जरिए बात कर सकते हैं मगर इतना बड़ा ये बात कहना कि बिदात है हम उन लाखों मुसलमानों को क्या कह रहे हैं ना अंदाज़ा लगाएं उनमें कैसे कैसे लोग नेक मुसलमान भी हैं कितना बड़ा करोड़ों लोग मनाते हैं हमारे मुल्क में पाकिस्तान में भी जो तेईस करोड़ की आबादी का मुल्क है दूसरे मुल्क भी हैं जहाँ मुसलमान रहते हैं सब लोग मनाते हैं इस एक फतवे के ज़रिए कि ये बिदत है हम उन लोगों को बदति शुमार कर रहे हैं जिनकी दीन में कोई जगह नहीं है बिदत के लिए तो अल्लाह के रसूल अलातम ने बहुत सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल किए हैं तो ऐसे सख्त लफ्ज़ हमें किसी भी मुसलमान के लिए बगैर दलील के इस्तेमाल नहीं करने चाहिए ये जो मैंने बातें की है फिर मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ कि इन बातों पर गुफ्तु कीजिए मैंने जो बात की है इस पर आप बहस कीजिए मुझे अपने जो है लफ्ज़ अपनी छोटी सी तकरीर कोई जुमले चंद लफ्ज़ों में बात ख़त्म ना कर दिया करें कि जजाकल्ला बहुत अच्छा ये तो ऐसा है कि जैसे बात टाल रहे हैं आप ये मौजू बहुत अच्छा मौजू है गुफ्तु करने के बारे में और मुसलमानों के ख्याल जो इस बारे में हैं उस बारे में अफाम व तफीम के ज़रिए बैठ कर इस पर गुफ्त गुफ्तु करना आपके लिए मेरे लिए भी सेहतमंद बहस होगी है एक माकूल बहस होती है मैं उम्मीद रखता हूँ कि आप इन शाला इसे सुनेंगे एक दफ़ा नहीं दोनों हिस्सों को पहला हिस्सा भी है दूसरा हिस्सा भी है इनको सुनेंगे ग़ौर करेंगे इसमें मेरी कोई भी बात लाजमी है कि मेरा वो मरतबा नहीं हैलम में कि मैं इसे हर आखिर कह सकूँ ये जो कुछ मैं समझ चुका हूँ इन शाह उसी के बारे में मैंने गुफ्तु की है मैं आपकी राय का इंतज़ार करूँगा आपके नोट्स का आपके क्या कहते हैं इस मीडिया की ज़बान में मुझे मालूम नहीं है क्या क्या कहा जा सकता है बहरहाल आप मीडिया को बहुत बेहतर जानने वाले हैं इस मीडिया के इस प्लेटफार्म को इन ताला हम अपने दीन को समझने के बारे में और इनमें जो ऐसे मसाइल हैं जिन पर हम में मतलब दो राय हैं उस पर इनशाल्लह ताला बहुत बैलेंस तरीके से हम गुफ्तु करेंगे अल्लाह मेरे और आपके मेरे कहे को और आपने जो सुना है उसको कबूल फरमाए अल्लाह हमें हमेशा हक की बात करने के तोफ़ीता फ़रमाए जो कुछ कुरान और सुन्नत है उसके बारे में गुफ्तु करने की और गुफ्तु के बाद उस पर अमल करने की तोहफी अतः मेरा रब इस कायनत में अपनी ज़ात और अपने हबीब हबीबलात से वो मोहब्बत करना सिखाए जो उस मोहब्बत से अजीम मोहब्बत कोई हमारे दिल में ना हो और उस पर आखिरी दम तक हमारा सांस भी ला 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 और मोहम्मद वसल्लम की आतात करते हुए भी हमें आए आमीन सुम्मा आमीन واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين